Rasulullah udah handla ये जो लोग तो उड़ा था ना ये बोलो सुरजापुरी हिंदी भोजपुरी सब ला चला यार कुछ नहीं करो तो नया कुंडा देखा जा किड़ा नया कैमरा हाँ किड़ा पुन्ना किड़ा नया ना कट्टा देखी मारवा तंडा कट्टा तार अंदर देख ठीक है और এটা इंजन के पर नতুন লাগা দিন পুরো টাইমিং কিট লাগা দিন ये दुआ निपाम चाचा ए बात तो हमसे सुनो बंद कर हासो बोल्टा उठाई दे लास्टा এটা লাগা দিলাম উপরে একটা 1 2 3 এবার হবে এটা দেখা যাচ্ছে এখানে সব चल धर এটা ধরে ভালো করে আরে हाथ से पकड़ो आगे लगा हां এটা बात के चला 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 और ভালো করে ना तो ऐसे से घुमो के ना ताकत लगाए पकड़ा घूमना नहीं चाहिए नाकला पाल्टे दो अभी बात चल चल रे छोड़ एंगल टाइट अभी टाइमिंग यहाँ की इधर ही कंप्लीट मतलब मैग्नेट लॉक इधर हाँ तो इला साफ करे दें साफ केवल थाला अच्छा से बुझे तो फ्रेंड इसमें हम लोग रेसी बन लगाएंगे ताकि लीकेज का प्रॉब्लम ना हो बाइक बहुत पुराना है रेसी बन से हम लोग काम करेंगे लीकेज नहीं होगा टाइम चेन बन गया ये टाइमिंग किट लगाना चाहिए था ये कमजोर है मगर चलेगा अभी फिलहाल टाइमिंग चेन डाल दें नया वाला तो फ्रेंड खूबसूरत का 14 नंबर का नाप फंसा देते हैं क्या होगा टाइमिंग चेन में प्रेशर आ गया इसमें ऑयल जाएगा तो पंप करना शुरू हो जाएगा ये हार्ड हो जाएगा अभी बिल्कुल नरम है ना देखिए घुसता है निकलता है ठीक है ना जैसा ऑयल घुसेगा यहाँ पे पंप हो जाएगा ऑटोमेटिकली टाइट बन जाएगा चलो तो फिर इसमें लट्ठा तो लगाएंगे फिर भी हम चेक कर लेते हैं ठीक है ना यहाँ से थोड़ा मार कहीं बाइक बहुत पुराना है लीकेज प्रॉब्लम ना हो इसलिए हम लोग मार देते हैं ठीक है ना इधर का काम कंप्लीट तो हम लोग देखें बिल्कुल कंप्लीट तो हम लोग फटाफट से फंसाते हैं बेस प्लेट को तो फिर बोलेगा कौन सा भाषा इस्तेमाल करते हैं हम लोग बंगाली में बात करते हैं बंगाली सुरजापुरी में तो सुरजापुरी इसमें मिक्सचर आ गया हर भाषा चलो कोई बात नहीं चलो यहाँ पे सेंटर आ गया अब फटाफट से किधर गया बना है ना
तो फिर यहाँ पे रेसी वन लगा दीजिए ताकि लीकेज प्रॉब्लम ना हो। आइए चलो भाई। तो इसमें लटका दीजिए ताकि लीकेज प्रॉब्लम ना हो। टाइट हो जाओ। तो फिर जब टाइट हो गया, बिल्कुल कंप्लीट टाइट हो गया, ठीक है ना। तो फिर चैनल पे अगर नए हैं तो फिर इंजन ऑयल भी खुल दे तो हम लोग डालेंगे वीडोल का इंजन ऑयल, ठीक है ना। का बाइक भी पुराना है और इंजन ऑयल भी पुराना कंपनी का वीडोल, ये थोड़ा मोटा होता है इंजन ऑयल। तो फटाफट से हम लोग मैग्नेट फंसा देते, इधर का कवर भी लगा देते, टाइपिट कवर का नट भी लगा देते फटाफट से। तो फ्रेंड चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साइड में बेल आई घंटी मिलेगा उसको प्रेस कीजिएगा। का इस वीडियो में हम लोग बांग्ला भी बोले, सुरजापुरी भी बोले, हर भाषा पिक्चर कर दे। तो फिर मैग्नेट फटाफट से फंसा लेते हैं हम लोग। तो फ्रेंड देखे चौटा भी फंसा ले, इधर टाइट भी कर ले, बिल्कुल टाइट हो गया मैग्नेट। इसमें जैसे बंद देखे फटाफट से सब फिट कर लेते हम लोग। रेसी वन भी लगा दे इसमें। चलो टाइट करो, फटाफट से टाइट करो यार। रेंज ही गायब हो गया, देखो भाई काम का समय रेंज उधर ले गया। उधर सर्विस हो रहा है इसलिए चेन कवर खुलना पड़ा। चेन में डीजल से पहले वॉश कर लेते, डीजल मार के ब्रश से, फिर वॉश करने का बाद काम शुरू होगा। चलो বলছি দাদা बोलो ওটা প্রয়োজনীয় কিন্তু কাউকে না কোনটা ওই যে এভেঞ্জার, এটা চলতেছে কিনা চলছে কিন্তু চালাও। ই লাগে আরে অরিজিনাল থেকে হেভি, একটু খারাপ লাগবে ধ্যান দিয়ে দেখলো এটা, নাহলে চলবে, অসুবিধা হবে না। কি মানে গাড়ি চালালাম না ওই ই तो फिर ये भी टाइट हो गया। बहुत आदमी आता है तो बहुत सारा बात करना पड़ता है, कल कोई बात नहीं चलेगा सब। गाड़ी स्टार्ट करो तो हल्का 2-3 सेकंड, तो फिर हम थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। ऑयल भी खुल दिया, चलो थोड़ा सा स्टार्ट, खाली किक मार दो हो जाएगा। चलो घुमाओ। तो फ्रेंड देखिए स्टार्ट हो गया। का इसका रिंग डाले, इसमें केरंग में थोड़ा प्रॉब्लम है, साउंड बिल्कुल नहीं है, थोड़ा पिकअप दो हल्का सा, तो बिल्कुल से। चलो बंद करो गाड़ी। तो फ्रेंड मोबाइल नट को लगा लेते हैं, ठीक है ना। मोबाइल बोल भी बोलते हैं, मोबाइल नट का नट भी। यहीं पे दुकान का ही गाड़ी है। हम भी तो वैसे हैं, बहुत दिन तक सोच रहे हैं करेंगे। गियर लेवर, चलो। तो फिर इसमें हम लोग डालेंगे वीडोल का इंजन ऑयल, बहुत ही पुराना कंपनी, और ये बाइक भी पुराना, इंजन ऑयल भी पुराना, बहुत दिन से हम इसमें डाल रहे हैं वीडोल। मुझे सही लगता है ये, मतलब पुराना गाड़ी के लिए बेस्ट इंजन ऑयल वीडोल। वो तो मेरा माइंड में कहता है, इसलिए हम डालते हैं। आपका जो मर्जी हो डाले, कोई बात नहीं, मेरे लिए मेरा गाड़ी मेरा ही, इसलिए हम वीडोल शुरू से ही डालते। देखिए इसका कलर तो देखिए, खून जैसा रेड कलर का, बेस्ट इंजन ऑयल। चलो इसको टाइट कर देते, अभी डालते और दिखाते। इसमें बहुत दिन पहले हम रिंग डाले थे, उसका भी वीडियो बना हुआ है,
उषा कंपनी का सिर्फ पिस्टन रिंग डाले, थोड़ा केरंग का आवाज़, साउंड बिल्कुल सही हो गया। अभी कितना निकला ये देखिए, करीब 800 या 2200 किलोमीटर चला है इंजन में। करीब 100-150 कम होता है, ये हम मानते हैं 100-150 कम होगा। क्या पुराना बाइक उतना गारंटी नहीं, देखे देखे इतना सा ऑयल है, 100 कम होगा। तो फिर चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साइड में बेल आई घंटे मिलेगा उसको प्रेस कीजिएगा। तो अंदर में सर्विस हो रहा है ना, साउंड भी बिल्कुल सही हो गया। तो फिर इस स्प्लेंडर के सिर्फ पिस्टन रिंग डाले थे, सिर्फ पिस्टन रिंग उषा कंपनी का, इसका लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में।